हेलो एवरीवन। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि विंडो एसी की सर्विस करवानी क्यों जरूरी होती है। इसी के साथ मोनिकास किचन में आप सबका स्वागत है। अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले एसी का प्लग निकाल दिया है और इसका फिल्टर उतारा जा रहा है। फिल्टर को निकालने के बाद इस फ्रेम को भी निकाल लेंगे, जो कि बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और फिर स्टेबलाइजर से भी इसकी तार को डिस्कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि हमने एसी को बाहर निकालना है। तो इस तरह से एसी को अंदर की तरफ से बाहर निकाल लिया जाता है। एसी को उतार लिया गया है और इसको बाथरूम में ले जाया गया है ताकि इसको वॉश किया जा सके। वैसे तो हम इसको घर पर ही इसकी सर्विस कर सकते हैं, लेकिन हम लोगों को इसको निकालना और लगाना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, भारी लगता है। वरना हम इसको बहुत ही आसानी से घर पर ही साफ कर सकते हैं, सर्विस कर सकते हैं। एसी की सर्विस करवाने के लिए 350 से 400 का खर्चा आता है, लेकिन इसे करवाना बहुत ज़रूरी है। हमें साल में एक बार जब हम एसी स्टार्ट करते हैं तो हमें एक बार सर्विस जरूर करवानी चाहिए। एसी को वॉश करने से पहले सबसे पहले चौड़ी टेप जो होती है उसको, जहाँ पर एसी का पैनल लगा होता है उस जगह को कवर करेंगे, वहाँ पर टेप लगा देंगे। और जहाँ से हमने तारें डिस्कनेक्ट की थी उन तारों के ऊपर भी टेप लगा देंगे ताकि उनके अंदर पानी ना जाए। आजकल एसी की वॉशिंग प्रेशर गन से की जाती है। प्रेशर गन से जब पानी डाला जाता है तो सारी डस्ट निकल जाती है और एसी बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। अगर आपके एसी में भी कोई प्रॉब्लम है, चलते चलते बंद हो जाता है या फिर कूलिंग कम करता है या फिर आपको काफ़ी टाइम हो गया है सर्विस नहीं करवाई, तो एक बार सर्विस जरूर करवा कर देखें, क्योंकि डस्ट से एसी की परफॉर्मेंस पर बहुत फर्क पड़ता है। तो देखिए, इस तरह से प्रेशर गन से पानी डालकर एसी को क्लीन किया जाएगा और आप देखेंगे कि इसमें से कितनी डस्ट निकलेगी। अगर आपको ये क्लीनिंग का वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल मोनिकास किचन को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आप किस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो इस तरह से सारे एसी को अच्छे से प्रेशर गन से साफ कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कितनी डस्ट निकल रही है। तो देखिए कितनी डस्ट निकली है। इसी डस्ट की वजह से एसी की परफॉर्मेंस में फर्क पड़ता है, कूलिंग कम हो जाती है, क्योंकि 5 से 6 महीने के लिए एसी को हम बंद रखते हैं, लेकिन उसमें डस्ट पड़ती रहती है। और अब एसी को थोड़ा सा टेढ़ा करके सारा डस्ट वाला पानी निकाला जा रहा है। अगर आप अपने एसी की लाइफ बढ़ाना चाहते हैं तो साल में एक बार एसी की सर्विस जरूर करवाएं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इतनी डस्ट के साथ एसी कैसे काम करेगा। एसी की वॉशिंग तो कंप्लीट हो गई है। अब इसके फ्रेम को भी प्रेशर से ही साफ कर लेंगे
और फिर फिल्टर को भी प्रेशर से ही साफ किया जाएगा। वैसे फिल्टर पहले से ही साफ था। और फिर फ्रेम और फिल्टर को साफ करने के लिए कोई डिटर्जेंट या लिक्विड डिशवॉश से इसको साफ किया जाएगा। तो यहाँ पर इन्होंने डिटर्जेंट लिया है और साथ में पेंट करने वाला ब्रश लिया है और ब्रश के ऊपर थोड़ा सा डिटर्जेंट लगाकर फ्रेम को और फिल्टर को साफ किया जा रहा है। तो मैंने आपको एसी की सर्विस का पूरा वीडियो दिखाया है ताकि सभी को पता चल सके कि एसी की सर्विस कैसे की जाती है या कैसे की जा सकती है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में कमेंट करके जरूर बताएं। तो इसी तरह से फिल्टर को भी साफ किया जा रहा है ब्रश से ही। तो अभी फ्रेम को और फिल्टर को पानी से भी साफ कर लेंगे। तो प्रेशर गन का ही इस्तेमाल किया जा रहा है। तो अभी एसी की क्लीनिंग कंप्लीट हो गई है। एसी के अंदर से एक्स्ट्रा पानी सारा निकाला जा रहा है। अब एसी को बाहर निकाल लेंगे और फिट करने लगेंगे।
तो एसी को वापस उसकी जगह पर फिट कर देंगे। और किसी भी साफ सूखे कपड़े से अच्छे से सारे तरफ से पोंछ देंगे। और फिर जहां जहां टेप लगाई थी वो टेप भी उतार देंगे। और पैनल को भी जो उतारा था उसको भी अच्छे से साफ करके लगा देंगे। तो अभी पैनल को फिट किया जा रहा है। और जो स्टेबलाइजर की तार को डिस्कनेक्ट किया गया था उसको वापस से लगा देंगे। और अब इसके फ्रेम को और फिल्टर को लगाकर एसी की क्लीनिंग कंप्लीट है। तो देखा आपने, इस तरह से होती है एसी की सर्विस। एसी की सर्विस करवाने के बाद हमारे एसी की कूलिंग कई गुना बढ़ गई, इसलिए एसी की सर्विस करवानी बहुत ही जरूरी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ बहुत ही जल्दी।